શહેરના બ્રેડલાઇન સર્કલ પાસે આવેલા મહાલક્ષ્મી શક્તિપીઠ મંદિરમાં પરશુરામ જયંતિ નિમિત્તે ભવ્ય આયોજન કરાયું છે આ સાથે એક દિવસ માટે હવન પાઠ કરવાનો સંકલ્પ પણ લેવાશે ત્રીસ એપ્રિલના રોજ મહાલક્ષ્મી શક્તિપીઠ મંદિરે ભગવાન સુરવચલા વિવાહ ઉત્સવનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે આ સાથે ભગવાન પરશુરામ જન્મોત્સવનું આયોજન પણ છે આ દિવસે અલગ અલગ આયોજનો પણ કરાયા છે આંગે મંદિરના મહારાજ ભરતમુનિ મુનિ ભારતીએ જણાવ્યું હતું કે અક્ષય તૃતીયના પાવન દિવસ પર મહાલક્ષ્મી મંદિરના પચાસ વર્ષ થવાના છે ત્યારે આ ત્રિવિધ કાર્યક્રમનું આયોજન કરનાર છે ભગવાન હનુમાન हनुमान जी ना सुवचला विवाह उत्सव सादे भगवान परशुराम जी जन्मोत्सव और नागराज पशुनाथ जी ने प्राण प्रतिष्ठा कराशे आ दिवसे एक हज़ार आठ महालक्ष्मी माता यज्ञ संकल्प कराशे मैं भारत मुनि भारतीय श्री महालक्ष्मी शक्तिपीठ हमारे यहाँ पे तीस चार दो हज़ार पच्चीस को अक्षय तृतीया के दिन श्री हनुमान जी सुचला जी का विवाह उत्सव का आयोजन किया गया है उसी के अंदर भगवान परशुराम जी का जन्मोत्सव मनाया जाएगा उसी समय मेरे द्वारा एक हज़ार आठ दिन के लिए श्री महालक्ष्मी यज्ञ का संकल्प का लिया जाएगा साथ में नागराज की पशुपतिनाथ महादेव के नागराज की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी मुख्य विषय में यही रहेगा कार्य यानी सभी देवताओं का पूजा प्रार्थना होगी महाआरती होगी और उसके साथ हवन का प्रारंभ हो जाएगा और प्रसादी का आयोजन किया जाएगा यह कार्यक्रम करने का कार्यक्रम का बहुत अच्छा प्रश्न किया आप लोगों ने यह कार्यक्रम करने का एक हजार आठ दिन यज्ञ करने का मुख्य उद्देश्य संसार के अंदर जिस तरह के अभी वातावरण चल रहा है उस पर पूरे संसार में सुख समृद्धि के लिए और विशेष करके भारत देश की सुख समृद्धि बने आम आम जन सुख समृद्धि से आराम से जिए और इसके लिए मुख्य उद्देश्य सुख शांति के लिए विश्व सुख शांति के लिए ब्यूरो रिपोर्ट General eyewitness.